अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेडिकल हर्बल फिजिशियन हर्बल स्मोक फयाज आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। ड्राई कफ, खुश खांसी क्या है, इसके पीछे रीजंस क्या हैं और इसको हम होम रेमेडीज से कैसे कवर कर सकते हैं। खुश खांसी लंग्स में इंफेक्शन हो जाए, जिस्म में खुश्की ज़्यादा हो जाए या जिस्म में ब्लड की कमी हो जाए तो खुश खांसी ज़रूर आती है। अल्टरनेटिव मेडिसिन हर्बल मेडिसिन पे आप बिलीव रखते हैं तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम मालूमात आप तक पहुंचती रहें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आपके दहलीज तक आएँ। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। मोस्टली आप लोगों ने देखा होगा कि सर्दियों में खुश खांसी हो जाती है क्योंकि सर्दी का जो मिजाज है वो खुश्क है, सर्द खुश्क है। तो ऑलरेडी सर्दी होती है, ऊपर से हम खुश्क चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, पानी कम पीते हैं, हम ऑयली चीज़ों का इस्तेमाल छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से खुश्क खांसी स्टार्ट हो जाती है। खुश्क खांसी में मोस्टली हमारे बड़े सगीर में मशहूर है जी, उनको शहद चटाया जाए, खुश्क खांसी में अफाका हो जाता है। बिल्कुल ठीक है, शहद काफ़ी हद तक खुश्क खांसी के लिए मुफीद है। और कुछ लोगों को खुश्क खांसी होती है, ज़्यादा मेडिकेशन ले ली है, ज़्यादा एंटीबायोटिक ले ली है या उनको जॉन्डिस हो चुका है। जिगर के मरीज़ हैं जिसमें पानी की कमी, जॉन्डिस पानी की कमी से होता है, ठीक है, आंखों में पिलाहट आ जाती है, पीलापन आ जाता है। दूसरे लफ्ज़ों में जी हमारे माशरे में जो कहा जाता है जी, इसको जी पीलिया हो गया है, ठीक है। तो पीलिया मोस्टली सर्दियों में ही होता है या जो नॉर्दर्न एरिया में रहते हैं, मोस्टली जो बर्फानी एरिया में रहते हैं, उनको ये मसाइल होते हैं क्योंकि वो पानी बहुत कम पीते हैं। तो सर्दियों में भी पानी ज़्यादा पीना चाहिए ताकि लंग्स में इन्फेक्शन ना हो। अब क्या करना है जी, कलवंजी ऑयल खालिस किस्म का आप लें, किसी भी अच्छी जो एक ब्रांडेड कंपनी है उसका लें कलवंजी ऑयल, और उसके साथ लें आप शहद, अच्छा शहद लें जो खालिस शहद हो। इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स करें, 1 चम्मच कलवंजी का ऑयल और 1 चम्मच शहद, दोनों मिक्स करें। अगर तो छोटे बच्चे हैं 3 से 8 साल के बिटवीन, उनको ये वाले दिन में 3 बार 3 हिस्से कर लें, 3 बार चटाएं, गले में रखें और अंदर निगल लें। अगर बड़े हजरात हैं तो वो एक टाइम में ये 1 डोज बनती है उनके लिए। ये करें, सिर्फ 3 से 4 दिन कर लें, खुश्क खांसी का नामो निशान नहीं आएगा। कुछ लोगों को दमे की वजह से होती है खुश्क खांसी, तो वो एक अलग मसाइल हैं, उस पे मैंने काफ़ी वीडियोस लेक्चर दिए हुए हैं, आप उन वीडियोस को भी वॉच कर सकते हैं। और कोई आप लोगों को तिब्बी मशवरा चाहिए कि मसाइल हैं, किसी भी हवाले से पेचीदा अमराज में मुब्तला हैं, मर्दों के या ज़नाना अमराज में, तो बिल्कुल बेफिक्र होकर मेरे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको हैज़ सून हैज़ पॉसिबल रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। अल्लाह आपका हामी नसीर हो, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।